नमस्कार दोस्तों, एक ब्लेंडर रिपेयरिंग के लिए आया है मेरे पास। पूरी तरह डेट है दोस्तों। आपको चालू करके दिखा देते दोस्तों। देखो दोस्तों, आज अपने इसे रिपेयर करेंगे। चलो दोस्तों, इसे खोल लेते फटाफट से। दोस्तों, सबसे पहले अपने केबल वायर चेक कर लेना है। ज़्यादातर दोस्तों केबल वायर में प्रॉब्लम आता है। सबसे पहला मैं वायर चेक करूँगा। वायर सही है कि नहीं दोस्तों, सीरीज के माध्यम से। दोस्तों वायर सही है, मोटर में प्रॉब्लम है दोस्तों। सीरीज भी एक बार चेक कर लेते हैं। सीरीज भी रेडी है दोस्तों अपनी। फटाफट से मोटर का फ्यूज खोल लेंगे दोस्तों। दो स्क्रूयाँ दी है डट्टी रबड़ की, अपने खोल लेंगे सबसे पहले। देखो दोस्तों, एक और दोस्तों, फटाफट से इसका बोल्ट खोलेंगे दोस्तों अपने। देखो दोस्तों इसमें कार्बन ही नहीं है और कार्बन के छेड़े में निकले हुए। ये किसी और बंदे के पास गया हुआ है, तो अपना नया कार्बन डाल देंगे। सॉकेट अब नया डाल देंगे दोस्तों। सोल्डर करना पड़ेगा दोस्तों इसे। फटाफट से मैं सोल्डर गर्म करना रख दूँ। दोस्तों वहाँ तक अपने ये निकाल लेते हैं ब्लेड। और इसे भी खोल लेंगे। काम करना आसान पड़ेगा दोस्तों। देख रहे दोस्तों कितना कचरा है। देखो दोस्तों कितना कचरा भरा हुआ है। फटाफट से दोस्तों ने एक निकाल लेता।
दोस्तों अपने ये नया डालेंगे। देखो दोस्तों कितना कचरा निकला। फटाफट से तो शोल्डर गर्म नहीं हुआ। मैं फैन ऑफ कर देता हूँ। फटाफट से गर्म हो जाए दोस्तों। इसे भी इस तरह निकाल लेंगे। फटाफट से निकाल के दिखा देते हैं आपको दोस्तों। देखो दोस्तों मैंने निकाल दिया और फटाफट से ये दो नया है दोस्तों। यहाँ पर छेड़े पे दोस्तों दोनों को शोल्डर कर देंगे। दोस्तों फटाफट शोल्डर कर देते हैं। दोस्तों मैंने शोल्डर कर दिया।
देखो दोस्तों, 1 और 2, फटाफट से इसे फिट कर लेते हैं। इस पर डालेंगे। इसे भी और सीरीज में चेक कर लेते हैं दोस्तों, फिर फिटिंग करेंगे। देखो दोस्तों, कैसा मोटर टॉर्क मार रहा है, हिल रहा है। चलो दोस्तों, फटाफट इसे फिट कर लेते हैं अपने। दोस्तों इसे फटाफट से फिट कर लेते हैं। सीच को फिट कर लेंगे। और दोस्तों इसे भी फिट कर लेंगे। दोस्तों सीरीज में चेक करेंगे और एक बार। देखो दोस्तों, आवाज आ रहा है। ये लट्टी को फिट कर लेंगे इसी तरह जैसे निकाला था। और दोस्तों ब्लेड और ब्लेड का कवर से फिट कर देते हैं। तो ब्लेड को भी लगा देंगे दोस्तों यहाँ लॉक को इस तरह से रिंग
फिट कर देंगे। देखो दोस्तों, देखो दोस्तों हो गया। आपको चालू करके दिखा देते हैं दोस्तों। दिख रहा है दोस्तों आपसे, देखो दोस्तों, डायरेक्ट सप्लाई देंगे दोस्तों। आवाज आ रहा है दोस्तों आपको स्लो। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, लाइक शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।